एक हंस तालाब के किनारे रहता था। एक दिन उसकी मुलाकात एक बिल्ली से हुई जो भूखी थी। हंस ने अपना थोड़ा सा खाना उससे बांट दिया। बिल्ली ने हंस का शुक्रिया किया और बोला, अब से हम दोस्त हैं। अगले दिन से दोनों मिलकर खाना ढूंढते, खेलते और तालाब के पास मेज से रहते। दोस्ती ने दोनों का जीवन खुशियों से भर दिया। सीख: सच्चा दोस्त